आज विश्व पर्यावरण दिवस पर जैव विविधता प्रबंधन समिति के अध्यक्ष वार्ड 35 के पार्षद राकेश बिष्ट ने समस्त प्रदेश व क्षेत्रवासियों को पर्यावरण संवर्धन को लेकर जागरूकता संदेश दिया। उन्होंने कहा, जैसा कि आप सबको पता है कि आज विश्व पर्यावरण दिवस है और जितनी जल्दी हम आप और हर एक लोग ये समझ जाएं कि अगर पर्यावरण सुरक्षित रहेगा तो हम जीवित हैं, हम सुरक्षित हैं। आप सभी ने देखा होगा अभी वास्तव में कोविड में देखो ऑक्सीजन के लिए कितनी मारामारी थी। मतलब जो है आदमी को पता, मतलब देखो आज पता चला हमें, प्रकृति ने आज तक हमें ऑक्सीजन दे रही है और हमें उसकी कीमत पता नहीं है। और एक इसकी छोटी सी कहानी भी अभी है कि एक आदमी जो है वेंटिलेटर में, जब एक मैं बता रहा हूँ, वेंटिलेटर से आदमी एक ठीक होकर उठा और डॉक्टर ने उसको बिल बताया कि बाबा जी आपका 10 लाख का बिल है। तो जो है वो आदमी रोने लग गया। तो जब वो रो रहा था डॉक्टरों ने कहा कि आप बाबा जी रोइए मत, आप रो क्यों रही हैं, अगर आप पैसे नहीं हैं तो आप बाद में दे देना। तो आदमी ने कहा नहीं पैसे हैं मेरे पास, मैं रो इसलिए रहा हूँ कि मैं उस ऊपर वाले को धन्यवाद अदा कर रहा हूँ। आपने तो 4 दिन के मुझसे जो है 10 लाख जो है बिल ले लिया वेंटिलेटर का, लेकिन जो प्रकृति हमें जो इतने सालों से ऑक्सीजन दे रही है उसका कैसे धन्यवाद अदा करूँ। तो यही बात है कि ये चीज़ें आज हम पनियाली गेस्ट हाउस में हैं और वन विभाग के साथ हमारी मीटिंग थी और हमारे जो है आज हमारे चाचा जी उनका जो है साप्ताहिक पत्रिका धुंधुवी का भी प्रयास का भी जो है विमोचन हुआ। उनका भी बहुत अच्छा प्रयास था इसमें। और जैव विविधता भी इसमें ये कहना चाह रही है कि सभी लोग मिलकर करें काम। केवल विभाग, जब तक वन विभाग के साथ हमारा सामंजस्य नहीं बैठेगा, हम सब लोग मिलकर काम नहीं करेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए जो है सबको चाहिए कि पेड़ों की सुरक्षा करें, पेड़ लगाएं, लगाना नहीं है, उनकी सुरक्षा भी करनी है। और जो है जब तक हम ये नहीं करेंगे जो है धीरे धीरे जो है इंसान का अस्तित्व मिट जाएगा अगर वास्तव पर्यावरण को हमने संतुलित नहीं किया। बाबा की मैं यही कहना चाह रहा हूँ सबसे कि इसको गंभीरतापूर्वक लें, ये बहुत सीरियस मैटर है। तेली स्रोत में रात्रि में खनन चलने पर पार्षदों व ग्रामीणों में आक्रोश है। आज विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर वार्ड नंबर 38 के पार्षद ने सभी को पर्यावरण दिवस के अवसर पर शुभकामनाएं देते हुए रिवर चैनलाइजेशन को भी पर्यावरण का अंग मानते हुए तेली स्रोत में मानकों के विपरीत रात्रि में हो रहे खनन पर आक्रोशित होकर प्रशासन पर रोष जताया। आज पूरे विश्व में विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जा रहा है। इस पर आप जनता को पर्यावरण से रिलेटेड क्या संदेश देना चाहेंगे? समस्त क्षेत्रीय जनता को मैं आज विश्व पर्यावरण दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। वर्तमान में कोरोना महामारी में आप सभी ने देखा, हम सभी ने देखा कि किस प्रकार से हमें ऑक्सीजन की कमी महसूस हुई। बिना ऑक्सीजन के हमारे कई जो आकस्मिक जो निधन हुए हैं वो गुजर गए बिना ऑक्सीजन के। तो ये एक इस समय वर्तमान परिस्थितियों में एक सबसे बड़ी चिंता बनी हुई है। तो हमें सब लोगों को हमें पेड़ लगाने हैं, पेड़ों को बचाना है और यही संकल्प आज हमने लिया है। और मैंने स्वयं अपने स्वच्छता कर्मियों के साथ मिलकर आज वृक्षारोपण का एक कार्यक्रम भी किया, एक छोटा सा किया। आज हमने पेड़ लगाकर हमने वृक्षारोपण का संकल्प लिया है और हम जुलाई तक जब हरेला पर्व चलता रहेगा तब तक हम वृक्षारोपण का कार्य करते रहेंगे। भी खनन चल रहा था और मेरे साथ हैं वार्ड नंबर 38 के पार्षद अमित नेगी। अमित नेगी जी, आपने जो आपके क्षेत्र में ये खनन हो रहा है उस पर आपने उपजिलाधिकारी महोदय से बातचीत की होगी और साथ ही साथ जो कल की वीडियो है उस वीडियो पे आपने क्या बात करी और क्या आपको उपजिलाधिकारी जी ने आश्वासन दिया? धन्यवाद देना चाहता हूँ मैं गढ़ावाज को एक बार फिर से। मैं आपको बताना चाहता हूँ और आपके इस गढ़ावाज के माध्यम से भी ये बात कहना चाहता हूँ कि मैंने स्वयं जाकर खनन को लेकर माननीय उप जिलाधिकारी महोदय को 31 तारीख को ज्ञापन दिया था। उसमें हमने यही शर्तें रखी थी कि मानक के विपरीत कार्य नहीं होने चाहिए। मानक के विपरीत अगर कार्य होंगे तो हम फिर जनता के साथ खड़े होंगे, आंदोलन के लिए मजबूर होंगे। हम फिर उसके बाद 2 तारीख को माननीय उप जिलाधिकारी महोदय से मुलाकात करी, जिसमें मैं स्वयं था, माननीय पार्षद श्री सुखपाल साह जी थे, माननीय पार्षद श्री जगदीश मेहरा जी थे। उप जिलाधिकारी महोदय ने साफ साफ शब्दों में कहा था कि सूर्य उदय से पहले और सूर्य अस्त के बाद किसी भी प्रकार का नदी में खनन नहीं होगा। यह मानक के विपरीत है। लेकिन कल रात ठीक 9 बजे तक खनन का खूनी खेल चलता रहा।
वहाँ पर खनन होता रहा, डंपर भरते गए, ओवरलोड होकर डंपर जाते रहे, जिसकी वीडियो भी बनाई गई और उसको हमने माननीय उप जिलाधिकारी महोदय को भी इस संदर्भ में बता दिया है। आज उन्होंने कहा है कि हम वहाँ मौका मुआयने करेंगे, तो हमें उनका इंतज़ार है और देखते हैं कि मानक के विपरीत कार्य करने पर क्या खनन कार्यों पर या जो चैनलाइजेशन का जो नाम पर जो नदी का खनन किया जा रहा है उन पर क्या कार्रवाई होती है। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि माननीय उप जिलाधिकारी महोदय उन पर अवश्य कार्रवाई करेंगे और अगर उन पर कार्रवाई नहीं करी गई तो मैंने पहले भी कहा है साफ साफ शब्दों में कि हम इसके खिलाफ जनता के साथ मिलकर हम कोविड-19 का पालन करते हुए उग्र आंदोलन करने के लिए मजबूर होंगे। जय हिंद, जय उत्तराखंड। आज विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर दुमदुभी प्रयास स्मारिका के 12वें अंक का विमोचन किया गया। कोटद्वार के स्थित पनियाली फॉरेस्ट मीटिंग हॉल में रेंज अधिकारी प्रदीप उनियाल के हाथों विमोचन कार्यक्रम हुआ। दुमदुभी प्रयास स्मारिका के प्रधान संपादक सुधींद्र नेगी ने कोविड की गाइडलाइन का पालन करते हुए पर्यावरण संवर्धन एवं वाइल्ड लाइफ से प्रेरित स्मारिका का सूक्ष्म रूप से विमोचन कार्यक्रम किया। सुधींद्र नेगी ने इस अवसर पर रेंज अधिकारी प्रदीप उनियाल की तारीफ करते हुए उन्हें कोटद्वार वन विभाग के माध्यम से कोटद्वार क्षेत्र में वन एवं वन्य जीव संरक्षण के लिए उत्कृष्ट कार्य की उम्मीद जताई। साथ ही उन्होंने हमेशा की ही पर्यावरण के लिए स्मारिका प्रयास के माध्यम से जन जागरूकता के साथ साथ आम जन मानस को पर्यावरण शुद्ध व संवर्धन की अपील की। इस अवसर पर विमोचन की अध्यक्षता लोक संहिता के संपादक विभू ग्रोवर ने की व संचालन चंद्रेश लखेड़ा ने किया। मंचासन अतिथियों में विकास आर्य, नागेंद्र उनियाल, राकेश बिष्ट, सुखपाल शाह, विपिन डोबरियाल ने अपने अपने विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम में राजेंद्र जजेड़ी भी शामिल रहे। इतना कहना चाह रहा हूँ कि वन विभाग में मन वचन कर्म से काम करने वाले लोग बहुत कम हैं और मैं आज से नहीं बल्कि 15 साल से माननीय उनियाल जी के संपर्क में रहा, उनकी कार्यशैली को देखता रहा। कोटद्वार में तो अब आए हैं, इससे पहले हरिद्वार वन प्रभाग झिलमिल में, तो झिलमिल में आरक्षित है वो झिलमिल आरक्षित, जितना वाइल्ड लाइफ जितनी विविधता मैंने झिलमिल में देखी वन्य जीवों की, मैं समझता हूँ कि मैंने अन्यत्र कहीं नहीं देखी जितनी विविधता मैंने वहां देखी। और जो कर्म था उनियाल जी की देखी, मैं समझता हूँ कि वन दरोगा से लगा के और वन रेंजर तक इतनी कर्मठता जो देखी, उसको देख के लगता है कि काश, मन ये सोचता है कि काश वन विभाग में सारे कर्मचारियों और अधिकारी ऐसे हो जाते। तो मैं तो सौभाग्य मानूंगा कि आज ऐसी शख्सियत हमारे बीच में मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद है। मैं दुमदुभी का भी सौभाग्य मानूंगा कि दुमदुभी के द्वारा इस तरह के व्यक्तित्व से हमारा जो है एक संपर्क बनता है। माननीय उनियाल जब कोटद्वार रेंज में है तो मैं आप लोगों के सामने दावे से कह सकता हूँ कि जितना भी कार्यकाल उनका कोटद्वार रेंज में होगा, आप देखना इसके परिणाम, इसके जो भविष्य के परिणाम होंगे वो इस कोटद्वार क्षेत्र के लिए वन विभाग की दृष्टि से, पर्यावरण की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा सुखद होंगे, बहुत ज़्यादा। तो मैं आज इस कार्यक्रम के अवसर पर यहाँ पे हमारे माननीय पार्षदगण भी हैं और जितना मैं महसूस करता हूँ वन विभाग की चुनौतियों को वर्तमान परिवेश में, वन विभाग के कर्मचारी और अधिकारियों की जो चुनौतियाँ हैं, मैं आप सभी लोगों से जो जनप्रतिनिधि हैं और पत्रकार मित्र हमारे यहाँ पर हैं, मैं सभी लोगों से एक निवेदन करना चाहूँगा, सभी लोगों से, कि इन लोगों की जो चुनौतियाँ हैं, इन लोगों की जो परेशानियाँ हैं,
यदि उन चुनौतियों और परेशानियों को हम लोगों ने भी महसूस नहीं किया तो हम कहीं ना कहीं इनके मनोबल को तोड़ने की कोशिश हुई। मैंने जब अग्निकाल प्रारंभ होता है वनों में, और जब हम घरों में एसी और कूलर की ठंडी हवा में अंदर होते हैं और रात को हम ये देखते हैं कि जंगल जल रहे हैं, तब ये बंद करके वन अधिकारी जंगलों में आग बुझा रहे हैं। तब एक सामूहिक पहल, एक सामूहिक मुहिम यदि हम लोग करें, ये जंगल, ये वन, ये वन्य जीव, ये वन विभाग की खाती नहीं है, ये वन विभाग की संपत्ति नहीं है, बल्कि ये प्रकृति के वो अनमोल उपहार हैं प्राणी मात्र के लिए, जिन्हें सहजना हम सबकी जिम्मेदारी, सबके सामने जिम्मेदारी बनती है। आज विश्व पर्यावरण दिवस पर कोटद्वार व लालढांग रेंज के रेंज अधिकारी प्रदीप उनियाल ने समस्त क्षेत्रवासियों को विश्व पर्यावरण दिवस की शुभकामनाएं दी। इसी के साथ उन्होंने पनियाली में अपने पूरे स्टाफ के साथ पौधारोपण किया व साथ ही पर्यावरण को संरक्षण एवं संवर्धन करने के साथ पर्यावरण को दूषित होने से बचाने एवं पेड़ लगाकर पेड़ों की सुरक्षा की अपील की। 5 जून 2021 विश्व पर्यावरण दिवस है, जिसकी शुरुआत 5 जून 1973 से हुई है। इस जो हम लोगों ने आज का रखा है तो वृक्षारोपण का कार्यक्रम, क्योंकि पर्यावरण के संतुलन के वनस्पति सबसे बेस है। दूसरा, इसमें हमने एक जो है गोष्ठी का भी रखा है, जिसमें कि जो है प्रचार प्रसार हो, जानकारियाँ लोगों को मिलेगी हम लोगों के जीवन में पेड़ों का क्या महत्व है, क्यों पेड़ हमारे लिए आवश्यक है। इसी थीम के साथ पर्यावरण कार्यक्रम और एक गोष्ठी आयोजन। आज विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर वन विभाग लैंसडाउन के अधिकारियों एवं कर्मचारियों ने कई स्थानों पर पौधारोपण कर पर्यावरण बचाने में अपना योगदान दिया। वहीं पनियाली में कुछ पत्रकारों में प्रवीण थापा, महावीर सिंह रमन, सुदेश भोला ने भी पर्यावरण संवर्धन में एक एक पेड़ लगाकर अपना योगदान दिया। वहीं कुछ पार्षदों ने भी सामूहिक वृक्षारोपण किया। साथ ही आम आदमी पार्टी के सेक्टर प्रभारी राजेंद्र जजेड़ी ने विश्व पर्यावरण दिवस पर कोटद्वार फॉरेस्ट लैंड पनियाली में कचनार का पौधारोपण कर एक संदेश दिया। आम आदमी पार्टी के सेक्टर प्रभारी राजेंद्र जजेड़ी जी ने वृक्षारोपण किया। अभी यहाँ पर एक जो है कि पेड़ उन्होंने रोपित किया है और इसी आज विश्व पर्यावरण दिवस के शुभ अवसर पर क्या संदेश देंगे जनता को? बहुत आज विश्व पर्यावरण दिवस की पूरे क्षेत्रवासियों को, देशवासियों को, दुनियावासियों को दिल की गहराई से नमन और प्रणाम करता हूं। जिस प्रकार कोविड महामारी को देखते हुए आज पूरे कोविड के क्षेत्र में जो देखने में आया हेल्थ के माध्यम से कि ऑक्सीजन लेवल लोगों का गिरा है। आप अभी अपनी शब्दों में कह रहे थे कि अगर हम वन को लगाते हैं, पौधे को लगाते हैं, पौधे का रोपण करते हैं तो आम आदमी का ऑक्सीजन लेवल बहुत बढ़िया होगा, बेहतरीन होगा। तो लगता है कि कहीं ना कहीं हेल्थ के साथ में एक पौधे का लगाव जुड़ा है। उसमें धूप है, उसमें छाया है, उसमें हरियाली है, समृद्धि है, खुशहाली है। तो मैं ये चाहूँगा कि तमाम लोग अपने जीवन में पौधारोपण का कार्य करें। जैसे कि आपके मैरिज एनिवर्सरी है, जैसे कि आपकी शादी का कार्यक्रम, आपके बेटे के, आपके घर में कोई जन्म हुआ, कोई भी नया काम होता है, मैं हर शुभ कार्य में पौधे का रोपण करता रहता हूँ। मैं सभी से निवेदन करूंगा कि शुभ कार्यों में पौधे का रोपण करें। जय उत्तराखंड, जय भारत, जय पर्यावरण दिवस।